Hello दोस्तों, how are you everyone? Hello दोस्तों, how are you everyone? Yes, say hello. Zulu say hello. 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 Yes. तो आज हम जा रहे हैं टंडियानी. टंडियानी is a hill station. Hill station. It's a part of Abbottabad. तो वहाँ पे हम क्या क्या है वो आपके साथ शेयर करेंगे. Stay tuned. बाबा बच्चे ये हम पहुंच गए हवेलिया. अब हवेलिया से जो है कोई 20 किलोमीटर बाद जो है हमारा होटल है. हम अपना होटल दिखाएंगे. बहुत खूबसूरत एरिया है. जो टंडियानी और एबटाबाद के बीच में है हमारा होटल, वो भी काफ़ी खूबसूरत है, लेकिन पीक पे जो है ज़्यादा खूबसूरत है. हम अपने होटल पहुंच चुके हैं. बहुत ही ज़बरदस्त नज़ारा और होटल भी अच्छा है. वेरी वेरी नाइस. मौसम एकदम ज़बरदस्त है. बिल्कुल यहाँ पे टेम्परेचर जो है कूल है. वेरी नाइस. वाह. अलबान बेगा एक्सपीरियंस. ज़बरदस्त होटल, बहुत ही ज़बरदस्त एनवायरनमेंट. यहाँ पे मज़ा आ रहा है. वेदर भी सही है और बच्चे भी खुश हैं. बच्चे भी इंजॉय कर रहे हैं. सी बहुत ही ज़बरदस्त नज़ारा पूरे एबटाबाद का यहाँ से. सुबह 5 बजे का दिलकश नज़ारा.
ये जो है हमारा पाकिस्तान है. See the beauty. It's paradise. Wow. Top of Thandiani. This is Thandiani peak. बहुत ही सर्दी है. मज़ा आ रहा है. मज़ा आ रहा है? हाँ, मज़ा आ रहा है? ये एक ट्रैक है. यहाँ पे बहुत ही सन्नाटा और डेफिनेटली आई कांट गो विद किड्स हियर. बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत. मैं जो है बहुत सारे हिल स्टेशन गया हूँ, लेकिन इसका लेवल ही कुछ और है. थंडियानी टॉप. खूबसूरत यहाँ पे जो है आबशार है, लेकिन अब तो यहाँ पे गंद किया, कचरा फेंका. जी शुदा बच्चे हैं. बहुत ही डेडलीस्ट रोड और बमुश्किल हम यहाँ पे पहुँच गए. गूगल सर्च किया था, गूगल ने हमें इस तरह रास्ता दिखाया कि हम पहाड़ों पर से आए. हमें बहुत जान निकल गई. बिल्कुल ख़राब रोड. 2 घंटे लगे हमें पहुँचने में. बहरहाल खैरियत से पहुँच गए. तो अभी लिफ्ट पर चलते हैं कि लिफ्ट किस तरह है. लिफ्ट पर से आपको दिखाएंगे कि क्या है. कम ऑन. हला बचाए. हला हला हला. शाबाश शाबाश माय टाइगर.
I said to Baba, let's go to chairlift, but I'm now too scared. I'm scared. Ala, come on, collect the garbage, come on. अभी हम निकलने को जा रहे हैं तो ओके। तो आप जब भी यहाँ पे कुछ ले आए अपने साथ तो उसको साथ ले जाइएगा। देखिए यहाँ पे कितना पोल्यूशन है। ये प्लास्टिक किसी जानवर ने यहाँ पे लाकर नहीं फेंका है, ये हम इंसानों ने फेंका है। एंड I request to all of you, when you will come this type of places, so collect your garbage please. अपना garbage जो है अपने साथ ले जाए, अब माहौल को ना ख़राब करे। ये हम सबको एडवाइस कर रहे हैं कि कचरा साथ ले जाए अपना, जिस तरह हम लेके जा रहा है। ये जो चेयर लिफ्ट था, वन ऑफ द लॉन्गेस्ट चेयर लिफ्ट इन पाकिस्तान, आई थिंक बहुत लंबा था, कोई 5-6 किलोमीटर मुझे लगता है, 5-6 किलोमीटर तक है। और बहुत मज़ा आया, बहुत ग्रीनरी, खूबसूरत, बहुत अच्छा बनाया, बहुत मज़ा आया। और जो है पूरा दिन हम घूमे, बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिप, ज़बरदस्त रहा। आपको भूख लगी है, अभी चल के खाना खाते हैं एबटाबाद में। शौरमा एंड बर्गर बच्चों के लिए। तो सबसे पूछा, उन्होंने कहा यहाँ का शौरमा बहुत बेस्ट है। वाकई में बेस्ट है, बहुत ही स्पाइसी, ज़बरदस्त, सेफ रेस्टोरेंट। ओके दोस्तों, दिस इज़ द एंड ऑफ आवर ट्रिप। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा। हमें तो बहुत मज़ा आया, बहुत यहाँ पे एक्सप्लोर किया है पूरे इसको, एबटाबाद को। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा। सी यू नेक्स्ट व्लॉग, बाय बाय।